यार इन तीनों के डांस में क्या कमी है? मतलब अगर इतनी ध्यान से अगर कामयाबी के पीछे लगे होते ना, तो आज कामयाबी तुम्हारे कदम चूमती। मतलब तुम नहीं सुधरोगे हैं। तुम्हारे लिए एक ही बात याद आती है गांधी जी की। जिस राह पे तुम चल रहे हो बेटा, एक दिन बुरी तरह फंसोगे। उस दिन मुझे याद करना, मैं पहुंच जाऊंगा।